नमस्कार दोस्तों, यह YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारा शरीर किन तत्वों से मिलकर बना है? इन तत्वों के दोष क्या हैं? इन दोषों से अपना कैरियर कैसे निर्धारित करें और इन दोषों की पहचान कैसे की जा सकती है? आज आयुर्वेद के अनुसार मैं आपको इन सब बातों के बारे में बताने जा रही हूँ, परंतु उससे पहले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आयुर्वेद की माने तो हमारा शरीर 5 तत्व का बना हुआ है: पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश। और इन 5 तत्वों में दोष बने हैं जो कि हैं वात, पित्त और कफ। आप इन सभी से परिचित हैं। इन्हें दोष इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये हमारे शरीर में कम या ज़्यादा होते रहते हैं। इन्हीं दोषों के संतुलन को हेल्थ कहा जाता है और इन्हीं के बिगड़ने से रोग उत्पन्न होते हैं और हमारे शरीर में ये तीनों दोष पाए जाते हैं। इतना ही नहीं, पुराने समय में इन्हीं दोषों के आधार पर लोग अपने कैरियर की दिशा डिसाइड करते थे कि उन्हें किस ओर जाना है। अगर वात ज़्यादा है बॉडी में तो सेल्स मार्केटिंग, एक्टिंग, डांसिंग, टीचिंग जैसी फील्ड बेहतर रहती है उन लोगों के लिए जिनमें वात दोष ज़्यादा होता है। ये पुराने समय में कहा जाता था। यदि पित्त प्रवृत्ति वाले लोग हैं तो वो अच्छे लीडर बनते हैं। मैनेजमेंट, मेडिसिन, पॉलिटिकल, वकालत ज़्यादा सूट करते हैं ऐसे लोगों पर। और कफ प्रवृत्ति वाले लोग एडमिनिस्ट्रेशंस, पब्लिक रिलेशन, नर्सिंग, काउंसलिंग जैसे फील्ड में ज़्यादा अच्छा कार्य करते हैं। दोषों का इतना फ़ायदा है, अगर ये दोषों का बैलेंस बिगड़ जाए तो काफ़ी समस्या भी आ जाती है। जी हाँ, जहाँ दोष हमें फ़ायदा देते हैं वहीं ये दोष हमें नुकसान भी पहुँचाते हैं। अब हमें पता कैसे चलेगा कि हमारे अंदर कौन सा दोष है? जल्दी से फटाफट एक कॉपी पेन ले लीजिए। आपको कुछ नहीं करना है। आपकी स्क्रीन पर एक एक करके आपके पास 15 प्रश्न आएंगे और हर एक प्रश्न के 3 उत्तर आपको दिए गए हैं A, B और C के माध्यम से। लास्ट में आपको क्या करना होगा, कितने आपके A हैं, कितने आपके B हैं और कितने आपके C आंसर है, आपने सबका जोड़ कर लेना है। जैसे अगर 15 प्रश्न में सब में आपका A है तो आपके 15 A हो गए। अगर किसी में B है, किसी में C है, तो आपको उसी हिसाब से ये देखना है कि सबसे ज़्यादा अंक आपको किस में मिले हैं, A वाले में, B वाले में या फिर C वाले में। तो चलिए प्रश्नों का सिलसिला शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न, आपका शरीर कैसा है? A, पतला और छोटा है, मुश्किल से वज़न बढ़ता है, मतलब कि वज़न आपका बढ़ता ही नहीं है। दूसरा, मीडियम, वज़न आसानी से घटा और बढ़ा सकते हैं कि ना तो ज़्यादा है वेट और ना ही वेट कम है और आप जैसा चाहें कर सकते हैं अपने शरीर के साथ। C, मोटे होते हैं, मुश्किल से वज़न घटता है। अब इन तीनों में से किसी एक को आप चुन लीजिए अपने शरीर के अनुसार कि आपका शरीर कैसे है। दूसरा, आपकी बोलचाल किस तरह की है? आप तेज चलते हैं, तेज़ बोलते हैं, मध्यम चलते हैं, मध्यम बोलते हैं, धीरे चलते हैं और धीरे ही बोलते हैं। अब आपको बताना होगा कि आप कैसी है, आपकी बोलचाल कैसी है, आप कैसा बोलते हैं, कैसे चलते हैं। उसके अनुसार आप अपना उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिख लीजिए। तीसरा प्रश्न, मौसम के प्रति आपकी रुचि कैसी है? आपको गर्मी पसंद है, ठंड नहीं। आपको ठंड पसंद है, गर्मी नहीं। तीसरा, गर्मी और ठंड ठीक है लेकिन नमी वाला मौसम आपको पसंद नहीं। आप अपने हिसाब से उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिख लीजिए। चौथा, आपको पसीना कितना आता है? पसीना कम आता है,
पसीने में बदबू नहीं आती। ज़्यादा पसीना आता है, पसीने में बदबू नहीं आती। कम पसीना आता है, पसीना जब आता है जब मेहनत करते हैं और बदबूदार पसीना आता है। अब आते हैं 5वें प्रश्न पर। भूख कैसी लगती है? भूख कभी लगती है, भूख कभी नहीं लगती। दूसरा, तेज भूख लगती है खाना कहने के बाद भी, खाना खाने के बाद भी, कहने नहीं खाने के बाद भी। तीसरा, कम भूख लगती है, थोड़ा सा भी खा ले चाहे, लेकिन भूख कम ही लगती है, थोड़ा सा ही खाते हैं, भूख कम ही लगती है। त्वचा कैसी है? अगला प्रश्न। रूखी सूखी, ठंडी और पतली त्वचा, थोड़ी ऑयली, थोड़ी गर्म। तीसरा, तेलीय, नरम, मोटी और ठंडी। अब आप देखिए आपके शरीर के अनुसार आपकी त्वचा कैसी है, आपके बाल कैसे हैं। रूखे सूखे, दो मुँहे बाल, सामान्य बाल, सीधे पतले बाल। तीसरा, मोटे घुंघराले या चमकदार घुंघराले। अगला प्रश्न, होठ और दांतों के बारे में। आपके होठ और दांत कैसे हैं? रूखे सूखे, पतले होठ, दांत आड़े टेढ़े होते हैं। नरम और ऊपर वाला काला होता है, दांत मीडियम होते हैं। तीसरा, नरम और बड़े होठ, दांत अच्छी तरह जमे रहते हैं, बड़े होते हैं। अब आप देखिए ए, बी और सी तीनों में से आपके होठ और दांत कैसे हैं। प्रश्न संख्या 9। आपकी आँखें कैसी हैं? ए, रूखी सूखी छोटी हैं। बी, सामान्य और लाल है। सी, मोटी आँखें और मोटी पलकें और आकर्षक आँखें हैं। मतलब आँखें सामने वाले का ध्यान जल्दी ही आकर्षित कर लेती हैं। क्वेश्चन नंबर 10, सामान्य लक्षण। घुटनों में टक टक की आवाज़ आना, माथे का आकार छोटा, नाखून जल्दी टूटना। बी, त्वचा पर काले धब्बे और तिल, सामान्य माथा और गुलाबी नाखून। सी, मोटा, फैटी, अनिश्चित शारीरिक ढांचा, बड़ा माथा और सफ़ेद नाखून। अब मानसिक स्थिति के बारे में जानते हैं। याददाश्त कैसी है? ए, जल्दी याद हो जाता है, जल्दी भूल जाते हैं। बी, सामान्य याददाश्त और पढ़ा लिखा नहीं भूलते। सी, धीरे धीरे याद होता है, भूलते नहीं हैं। अब आता है मन, कि आपका मन कैसा है। ज़्यादा सोचते हैं। बी, ज़्यादा गुस्सा आता है। सी, शांत मन और ज़्यादा गुस्सा नहीं आता। तो अपने हिसाब से आप अपने उत्तर पुस्तिका में लिख लीजिए कि आपका मन कैसा है। अगला प्रश्न, पालन करना, किसी काम को करना, मतलब किसी भी कार्य को अगर आपको दिया जाता है तो आप कैसे करते हैं। अनिश्चित पालन करना, मतलब कि कोई निश्चित नहीं कि कब आप करेंगे। बी, तुरंत पालन करना, कि नहीं कार्य आया है तो तुरंत करना है। सी, पालन करने में आलस करना, कि उसे करने में आप आलस करते हैं। तो अब अगला प्रश्न आता है नींद के बारे में। आपकी नींद कैसी है? कम नींद और कच्ची नींद। बी, सामान्य नींद, आसानी से सोना और उठना। सी, ज़्यादा नींद और उठने में आलस। तो अब आपको अपनी नींद के बारे में लिखना है। अगला प्रश्न है भावुकता के बारे में, और ये लास्ट प्रश्न है। भावुकता, घबराए हुए और चिंतित लोग, कि आप कितने भावुक हैं। आप घबराए हुए हैं, आप हमेशा घबराते रहते हैं और चिंतित रहते हैं। चिड़चिड़े, अपने पेशेंस नहीं है आप में, सब्र है ही नहीं और गुस्सेल स्वभाव। और सी, देखभाल और प्यार करने वाले और कम गुस्से वाले। आप कैसे हैं? अब ये 15 प्रश्न हमने आपसे पूछे, इन्हीं 15 प्रश्नों के उत्तर आपने लिख लिए हैं।
अब देखते हैं कि आपको कौन सा रोग है, कितने में ए आया है, कितने में बी आया है और कितने में सी आया है। अगर इसमें सबसे ज़्यादा ए आया है तो आपकी वात प्रवृत्ति है, अगर बी आया है तो पित्त प्रवृत्ति है और अगर सी आया है तो आपकी कफ प्रवृत्ति है। तो दोस्तों, मैंने आपको बताया वात, पित्त और कफ को आप अपने शरीर में कैसे पहचानें। आशा करती हूँ यह जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।